हेलो हाय नमस्ते खुशी था समस्ते मु सिद्धार्थ आपण को पुणी आउ थे रॉयल ब्लॉगर रे स्वागत जनाऊँगी। आमे समस्ते आज बाहरचु पिकनिक बहुत गोटे बढ़िया जगह आपण मैंने समस्ते जानी थे केउंझर गुंडीचाघाई कहीकिना आमे समस्ते जाऊचु आपण मान पूरा टूर मु आपन को देखेबी आमे केमती केमती जाऊचु कोठी रहिलु केमती खाइलु कौन सब पूरा एवरीथिंग मु देखेबी। अबिका तो फिलहाल हेची टी ब्रेक तो अबिका चलतु चा टिके पीदवा तापर आगू बढ़िया। आ प्लीज जो मैंने सब्सक्राइब करना तो सब्सक्राइब कर दियंतु आ शेष पर्यंत देखो वीडियोटा मजा लगिवो। थैंक यू सांग माने आमे एबे बाहरी जाइछु कटक टू गुंडीचाघाई की जहा की टोटल किलोमीटर 146 तो चलंतु जिबा। हमर फर्स्ट स्टॉपेज थिला पानीकोइली पाखरे कारण सकाळ सकाळ समय थिला और सब पिला माने और भाई माने भी कहूथिले टिके चा पी दबा तो आमे पानीकोइली फर्स्ट रखिलु। जहा कहंतु सांग माने माटी कप रे चा पीबा पुनी शीत दिन रे तार मजा गोटे अलगा प्रकार पुनी हाईवे साइड रे ठिया होई किना आउ एते दिन परे बहुत भाई मानक सहित सांग मानक सहित देखा होइथिबारु आउ तांको मध्य रे टिके हसी मजाक चली थिबारु तो सी गोटे वाइब भी अलग प्रकार। एबे आम टाइम हो गलानी चा पीवा भी सरी गलानी बस ड्राइवर भाई आमको डाकिले जीवा पाई तो चलतु जीवा गुंडीचाघाई। आम ड्राइवर भाई मुंडरे मफलर बांधिकी आमको नहीं कि चलले गुंडीचाघाई को। पानीकोइली छक पाखरु गुंडीचाघाई आपन को टोटल किलोमीटर पड़िबो 82 किलोमीटर भली जहाँकि आपन को 1.5 घंटा सुधा पहुँचे दबो और रोड मध्य पूरा टपाटप अच्छी। आमे एबे आसिकिना पहुँचलु घटगाँ तारिणी पाखरे। जदि आपण एठुक आसीबाकू चाहूचती घटगाँ तारिणी आउ आमर गुंडीचाघाई को ताले आपण बस माध्यम रे कार माध्यम रे आ बाइक माध्यम रे मध्य आसी परिबे। आ आपण मानकु तो मु देखैथिली रोड भी बहुत सुंदर अछि आपण को किछि हेटिक भी लागिवनी जर्नी रो। तो एबे चलंतु जीवा कोठी गोटे खाइबा जळखिया कारण मॉर्निंग रु बाहर लुणु तो किछि ए पर्यंत ब्रेकफास्ट करिनु भोक जोर लागिलानी तो कोठी गोटे गाड़ी साइड करिबा कारण मु बड़ गाड़ी तो कोठी साइड करिकि खाइबा चलंतु। आम ड्राइवर बाबू गोटे सुंदर जगह देखिकिना गाड़ी पार्क करदेले तो आम सब पिला माने भी गाड़ी रू ओल्हेई साइलेनी। अधा जन तो प्लेट धरिकिना खाइलेनी भी देखुछंती तो मु ओलो ओलो खाइबा आरंभ भी हे गलानी। वाह अरे वाह गरम गरम बरा छणा चलची। आम कटकी मानकर दही बरा हो किंबा गरम गरम बरा भारी फेवरेट। आउ भी कौन कौन आइटम है चलो देखिबा। पूरी हेची आलू चप हेची सिंगड़ा हेची उपमा भी मध्य अछि। आपण माने समस्त कमेंट रे कहंतु कि आपण माने कौन सब खाया पई पसंद करंती या भितरु। पूरा शांति रे पेट फुल करिकिना समस्ते खाइले तो चलंतु एबे आमे बाहरिबा जोथि पे आमे आस्थिलु गुंडीचाघागी वाटरफॉल को तो चलंतु जीवा। बेस्ट टाइम होची गुंडीचाघागी को विजिट करबा को जुलाई टू अक्टोबर मास पर्यंत कारण सेते बेले वर्षा समय थाए टिके वाटरफॉल फ्लोटा टिके अधिका थाए किनु आमे पिकनिक करिया को जाउछु टिके विजिट करिवु बोली आमे ए जनवरी मास रे जाउछु। फाइनली सकाळु ट्रैवल करिकिना आमे अबिका पहुंची जाइछु गुंडीचाघागी वाटरफॉल रे। एटा होची गुंडीचाघागी रो पार्किंग एरिया। जदि आपण बस रे आसंतु कार रे आसंतु किंबा बाइक रे भी मध्य आसंतु तो एई जगह रे पार्किंग करिकिना आपण तळको जिबाको पड़िबो मिनिमम 200 रु 300 मीटर पर्यंत आपण को जिबाको पड़िबो। आउ आमे एक्सेप्ट भी करि नथिलु सकाळु सकाळु आजी
केते भिड़ आपण देखुथिबे कारण जनवरी और फेब्रुआरी मंथ और डिसेंबर ये सब एरिया टिके भिड़ थाए तो से टूरिस्ट माने बहु मात्रा रे एठी आछंती आउ एठी विभिन्न प्रकार जिनस मध्य बिक्री होउची लोकल रे पनीपरिबा तापरे किछि महू जड़ीबूटी आउ गोटे मेन इंपोर्टेंट नोट करके रखी दियंतु जदि आपण को रोसई करिवार अछि ताहले आपण अर्ली मॉर्निंग आसिकिना पहुँचे कारण ये सब देखुए जो पेंडी सब अच्छी सकाल जदि आप न आसबे सब पेंडी फुल हो जाए तो आपण मानू बहुत दूर को जाइकिना रोसई करने को पड़ो। हेलो गाइस तो आपण मैंने देखुए ये ब्रिज टा ऊपर जो ब्रिज ऊपर मु ठिया होइकि ब्रिटिश टाइम रो ब्रिज पूरा कंक्रीट ब्रिज तले पूरा आमर लुहा पड़ी या साइड रे भी लुहार बैरिकेड दिया जमीती कि बहुत हाइट अच्छी ना एटा डीप तो बाई चांस किए छोट पिला कि किए न पड़ी पारती कहीकि ना ये बैरिकेड गुरा दिया बहुत ही मजबूत ब्रिज आउ या परे आमे जीवा झरणा पाखकू तो झरणा भी बहुत से गाधई पारिबानी आमे किंतु कारण से बहुत पत्थर गुड़िक अच्छी तो गाधिया से रेस्ट्रिक्शन अच्छी तो मुझे सब जिन आपको देखेबी जदि आप सब्सक्राइब करना तो प्लीज सब्सक्राइब करूँ और बेल आइकन को जाई क्लिक करूँ एमती सारा वीडियो आपण पाखक गले फर्स्ट आपण पाखक जीव। थैंक यू। जमीती कि मुझे आपको प्रथम कही कि गाधेवाई बैन देखुवे आपण मैंने ये बोर्ड भी मराई कि ये गाधे पारे कहीकि पिकनिक सीजन चलती कहीकिना बहुत भिड़ यहाँ हूँ गुंडीचाघागी वाटरफॉल जावाई रास्ता और जी केउंझर रे जी भी वाटरफॉल अच्छी ये गुंडीचाघागी हूँ सब वन ऑफ द बेस्ट कारण यार प्लेस पार्किंग एरिया और बहुत भल नीट एंड क्लीन और बहुत बड़ एरिया पिकनिक सीजन चलची करिकिना आपण माने देखुथिबे बहु मात्रा रे टूरिस्ट माने आसीचंती बहुत एरिया रे बहुत दूर भी मध्य आसीचंती बुलिबा पई कारण एटा बहुत बढ़िया जगह गोटे पिकनिक करिया पे हो किबा बुलिबा को हो तो बेस्ट प्लेस मु जदी कहिबे आपण मानू। देखुथिबे आपण माने केमिति एरिया है पत्थर पूरा सबुआड़े अच्छी किंतु पानी बहुत जोरे पड़ुची पानी देखिकिना बहुत भल लगुची किंतु गोटे अफसोस कि आमे ये गाधे पारिबा नहीं गाधेया ये स्ट्रिक्टली नॉट अलाउड। सबुआड़े पत्थर भाविले आपंकर जदि गोड़ ये खसीज कि कौन स्लीपरी थिबो तो ये गाधेवा भी इम्पॉसिबल खाली आप आसवे झरणा टे पानी मारे किंतु आमे जदि ऊपर को जीवा मु आपको ऊपर को जाके देखी ऊपर किसी टूरिस्ट मैंने गाधे पारुछन कारण जो पटू झरणा बहुची से पटू आप गाधे पारे। आमे एबे झरणार ऊपर मुंड को पळे आसु जो पटे कि पानी बहुची मु अबिका जोटी ठिया आसी ना तो एबे जनवरी मास होईची कहिना मु ठिया आईची पारुची किंतु जदि आपण जुलाई रु अक्टोबर मास रे आसबे एठी ठिया हबार असंभव कारण एई जो गुंडीचाघागी को कुहा जाए सेकेंड नायग्रा फॉल भलिया आ आपण देखुथिबे एडी पत्थर बिल्कुल आबड़ा खाबड़ा होईकी अछि आ मु जेमति कररे ठिया हेकिना वीडियो करूची जदि किछि भी गोड़ स्लिपरी हुए ना पूरा सीधा तले आपण मैंने भाभी पड़े थरे तले पड़े मैंने कौन हो पार तो जिते भी आसवे जागृत आपण मैंने जब गाधे चाहिए ये ऊपर मुंडे आसिकिना गाधे पारे जो मैंने लाइक सब्सक्राइब करना दयाक लाइक और सब्सक्राइब बेल आइकन को दबाई दिंतु आ पार्ट 2 बहुत शीघ्र आसूची कारण ये वीडियोटा बहुत बड़ हो कहीं 1 2 रे करछि तो पार्ट 2 पाई प्लीज स्टे ट्यून। सतरे सेमाने होउचंती गोटाई गोटाई बोका आई मीन पुलिस पुलिस